हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज का हमारा जो चैलेंज है वो है विंडो एसी की लीकेज ढूंढना। कूलिंग कोयल सारी चेक कर ली, नहीं मिली। कंडेंसर कोयल में ये लीकेज है। ये देखिए, कंडेंसर कोयल में लीकेज है और ये लीकेज हमें ऊपर ही मिल गई है जब हमने 250 psi प्रेशर इसमें डाल दिया है, तब जाके ये लीकेज हमें मिली है। ये देखिए दोस्तों, ये रही इसमें लीकेज। इस लीकेज के मिलने के बाद हमने सारे पाइप ढंग से दोबारा चेक कर दिए, ताकि इस लीकेज के साथ साथ कोई और लीकेज तो नहीं है। हमने कंडेंसर कॉइल के परली तरफ के भी पाइप ढंग से चेक किए। इसको लीकेज मिलने के बाद हमने टॉर्च बत्ती से इसको रिपेयर किया। रिपेयर करने से पहले दोस्तों ध्यान रखिए कि ये प्रेशर जितना भी है निकाल दें। ये रही लीकेज, देखिए दोस्तों, बबल्स आ रहे हैं। यही है कंडेंसर कॉइल की लीकेज। इसी की वजह से इस एसी में से गैस निकल गई सारी की सारी। अब दोस्तों हमने इसमें से प्रेशर निकाल दिया है। प्रेशर निकालने के बाद ये देखिए दोस्तों, हमने इस कॉइल को रिपेयर कर दिया है। अब ये रिपेयर होने के बाद कॉइल अलग ही चमक रही है। अब इसमें कोई भी लीकेज नहीं है। हमने इसमें लीकेज को दोबारा से रीचेक कर लिया है। दोस्तों ये देखिए, ये कैपिलरी फ़िल्टर को भी चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि कई बार इस पर भी माइनर सी लीकेज होती है और हमें पता नहीं लगता और गैस फिर निकल जाती है। एसी के हमने सारे पाइप चेक कर लिए। ये इसका कंप्रेसर है। ये कंडेंसर कॉइल की लीकेज हमने बंद कर दी है। अलग से ही वेल्डिंग होने के बाद पाइप बढ़िया से चमक रहा है। दोस्तों अब हमने इसमें गैस भरी है। वैक्यूम करने के बाद, गैस भरने के बाद हमने गैस का लिक्विड प्रेशर डाल रहे हैं। ये देखिए, कैपिलरी वाले पाइप पे हमारी बर्फ़ आ गई है। और जब तक हमारा रनिंग प्रेशर 55-60 psi नहीं हो जाता, तब तक हम इसमें धीरे धीरे गैस डालते रहेंगे। दोस्तों ये देखिए, धीरे धीरे एसी गुरुजी आपके गैस डाल रहे हैं। प्रेशर मीटर से गैस जा रही है। एसी हमारा रनिंग कंडीशन में है। चलते हुए एसी में गैस डालें दोस्तों। ये देखिए, गैस अब धीरे धीरे पूरी हो जाएगी। लगभग 25 psi इसका रनिंग प्रेशर आ गया है। ये देखिए दोस्तों, अब हमने इस एसी में गैस पूरी कर दी है। और ये देखिए दोस्तों, अब एसी कस्टमर को हमने चालू करके दे दिया है। थैंक यू।